ऑरिफ्लेम लव नेचर का ये मास्क बहुत ही आला है। इसको यूज करने के बाद क्या कोई जबरदस्त किस्म का शाइन और ग्लो आता है फेस पे। बेसिकली आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है और जैसे कि डिहाइड्रेशन की वजह से स्किन थोड़ी डल हो जाती है और ये कोई इतने अच्छे से हाइड्रेट करता है कि चेहरा आपका चमक रहा होता है, चेहरे पे निखार आ जाता है और कोई इतना प्यारा आपका फेस कोई फेयर लग रहा होता है कि भाई मैं तो इसकी फ़ैन हो गई हूँ। मेरी रिकमेंडेशन पे आप भी एक बार ट्राई करके देखें, अफोर्डेबल प्राइस में अवेलेबल।